हेलो गाइस, क्रेजी इंटरनेट में आपका स्वागत है। कुछ महीने पहले नॉर्थ इंडिया की तरफ बाढ़ आई थी। वह बाढ़ अपने साथ इस बस को खींच के ले गई, मगर चिंता करने की बात नहीं है, सब पहले ही बाहर आ गए थे। इस बच्चे को दिक्कत आ रही थी वेव से बाहर आने में। देखिए। Oh my god! Oh my god. He's gonna One more! Danny, get up! इस बस ड्राइवर ने बचाया इस स्टूडेंट को एक कार से जो कि स्टॉप साइन पे नहीं रुकी। That was a good grab. What happened? I didn't think this truck was going to stop either. क्या किसी को पता है इसके पीछे की साइंस? जैसे ही आप अपना पैर रखते हो सारे बबल फट जाते हैं। इस पेन की इंक सूखने के बाद डिफरेंट कलर्स में चेंज हो जाती है। मैं आपसे दावा करता हूँ आपने ऐसा होल कहीं नहीं देखा होगा। देखिए जंपिंग स्पाइडर की रफ्तार। Bingo. I don't even know if I caught that. Don't even know if I caught that on camera. हर कछुए को मसाज बहुत अच्छी लगती है, आपको बस सही स्पॉट ढूंढना है। तो यहाँ वीडियो का अंत होता है। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।